एक गांव का लड़का था जिसे अंग्रेजी सीखने का बहुत शौक था। वो रोज गांव के मास्टर जी के पास जाता और कहता, मास्टर जी मुझे इंग्लिश सिखा दीजिए, मैं भी लोगों के सामने हेलो हाई बोल सकूं। मास्टर जी उसे रोज ए फॉर एप्पल बी फॉर बॉल सिखाते, लेकिन बेचारा 2 दिन बाद ही सब भूल जाता। गांव वाले मजाक उड़ाने लगे, कहते, अरे भैया अंग्रेजी सीखना तेरे बस की बात नहीं। एक दिन लड़का शहर गया और अपने दोस्तों के साथ होटल में बैठा। वहाँ सबने थोड़ी ठंडी ठंडी बोतलें खोल ली। लड़के ने भी पहली बार पी ली। बस फिर क्या था, 2 घूंट जाते ही अंग्रेजी अपने आप निकलने लगी। वो बोला, हे ब्रो व्हाट्स अप, लिसन मी केयरफुली, आई एम वेरी स्मार्ट बॉय विलेज, नो वन कैन बीट मी। दोस्त हंसते हंसते लोटपोट हो गए। बोले, अरे यार तू तो नशे में फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहा है, गांव में तो ए फॉर एप्पल भी नहीं बोल पाता था। लड़का मुस्कुराकर बोला, अंग्रेजी सीखने में मुश्किल है, पीने में आसान है, और अगर एक बार पी ली तो बोलने में भी बहुत आसान है।